हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गूगल क्रोम में वीडियो प्ले करने पर साउंड नहीं आ रहा है, नो साउंड प्रॉब्लम आ रहा है तो कैसे ठीक करेंगे। देखिए, फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स या मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। अब देखिए, जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं इस सेटिंग्स में आ जाएंगे तो अब ऊपर सर्च का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके यहाँ पर टाइप करना है क्रोम, तो क्रोम ऐप यहाँ पर आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना। अब देखिए, यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना। फिर देखिए, यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। अब देखिए, यहाँ पर दो ऑप्शन है, तो सबसे पहले नीचे क्लियर कैच पर क्लिक कर देना, फिर ऊपर मैनेज स्पेस पर क्लिक कर देना। फिर यहाँ देखिए क्लियर ऑल डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके ओके कर देना। तो इतना करने के बाद अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब प्ले स्टोर को ओपन कर लेना और यहाँ पर सर्च करना है क्रोम। तो क्रोम ऐप यहाँ पर आ जाएगा, इस पर क्लिक करके चेक कर लेना। अगर इसका अपडेट आया रहेगा तो इसे यहाँ से अपडेट कर लेना। इतना चेक करने के बाद बैक आना है होम स्क्रीन पर और अब देखिए, अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना। तो जैसे ही आप इतना कर लेंगे फिर गूगल क्रोम पर वीडियो को प्ले करेंगे तो साउंड आएगा। इस तरह आप 100% फिक्स कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।